और कैसे हो आप सारे? बढ़िया हो? एक नंबर। आई होप बढ़िया हो गए। बहुत टाइम हो गया, व्लॉग डाल चुका हूँ बढ़िया सा। देख सक रहे हो बीमार चल रहा हूँ, थोड़ा सा तबीयत डाउन है, फुल पावर नहीं है, एनर्जी डाउन हो रखी है। कोल्ड कफ ने बुरा हाल कर दिया है, बट मैंने कहा चलो छोड़ते नहीं है चीज़ को, और आप लोगों का साथ एक तो मिलता है तो और ताकत आती रहती है। तो बस कोशिश कर रहा हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों के साथ इंटरेक्शन रखूँ। तो घर पे सोने वोने का मन नहीं था, सोचा थोड़ी देर के लिए निकलते हैं बाहर, जो भी करेंगे आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। गला बैठा हुआ है, नाक बंद है, पूरा एनर्जी तो ऐसी हो रखी है कि भाई अपने आप को बेड से उठाना ही एक टास्क लग रहा है इस टाइम पे। बट डजेंट मैटर, अब लोग शक्ल से देख पा रहे होगे कि फ़र्क तो पता चल ही जाता है, कैमरे पे सब आ जाता है, बट डजेंट मैटर। लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, हाउ टू गेट रेड ऑफ द काफ एज प्रेस्क्राइब्ड बाय डॉक्टर्स एंड फ्रेंड्स। किसी ने बोला है कि एक डॉक्टर को मैं दिखा के आ चुका हूँ ऑलरेडी, फ़र्क नहीं पड़ा है, एंटीबायोटिक्स लेने अब मैं जा रहा हूँ। कुनीशा साथ में होगी मेरे, शी इज़ गोना बी फिल्मिंग आई व्लॉग टुडे। जो भी होगा बातचीत क्या, वहाँ के केमिस्ट वेयर हाउस जाऊँगा, वहाँ पे डॉक्टर्स वगैरह, डॉक्टर्स तो नहीं होते बट प्रैक्टिशनर्स वगैरह होते हैं, लाइक दे आर प्रिस्क्राइब टू गिव यू एंटीबायोटिक्स। अब देखते हैं क्या इसकी दवाई वगैरह में मिलती है तो दिखाएंगे आप लोगों से। चल मैं शूट कर लेती हूँ। सोनू जी F45 की गुडीज मिली है। ये हमारा टावल हो गया, ये हार्ट रेट का क्या चीज़ है ये मॉनिटर। बढ़िया यार, ये चेस्ट के नीचे पहनना होता है, वो आपका हार्ट रेट बताता है। ये हमारा पेपर बढ़िया सा, और So cute। ये हो गया यार, दिखाइयो, ये तो मैं अभी यूज़ करूँगा। लगा दे इसको, अभी लगा दे। चलो, घर हमारा मैसी हो रखा है। कम से कम दिखाओ घर, हमारे ही घर है, कोई चक्कर नहीं भाई, मेरे को नहीं दिखाना। चाबी ली घर की? हाँ, घर की चाबी ले ली। बहुत दिक्कत होती है चाबी ना लोना। यार कितना प्यारा लग रहा है, लुक एट दिस। So cute, this little dumbbell। आजा चलो चलो। So I have a very bad habit. I have to check the door a few times if it's locked, and I do this with everything, like with the car। नहीं दिया यार, अगर नीचे से ले लिया। ओ कार्ड है। अरे भाई सुन ना, धुएं के बादल है दुनिया ये मादर है, छोड़ रजौरी से दादर है, शोर वाइब जैसे कान में कादर है, बादशाह भी बोले लड़का ये पागल है Let's go। लगा दिया मैंने। Show my new kitchen। बढ़िया लग रहा है, Cute। नाइस ना। चलो, और मोटिवेशन मिलेगी F45 की। हालत बहुत डाउन है यार अपने। This guy is being sick। कितने दिन हो गए? This is your 7th day। 6-7 डे हो गए। Yeah। हाँ चलो, I'm the caretaker। खिचड़ी खाएंगे आज, वीकेंड पे सोचा था चांप पे वहाँ पे खाएंगे, चांप रोल वगैरह। तेरे चक्कर में मेरे को भी खिचड़ी खानी पड़ रही है। खा ले बेटा खा ले, कोई नहीं, एक बार ठीक हो दो फिर चलेंगे। डिटॉक्स चल रहा है पूरा, डिटॉक्स। Move। See you on ground floor। Move। भी आ जाए ना फिर। नहीं, वो 5 मिनट कैसे आता है ये मैटर नहीं करता, मैटर करता है कि आप कितना लंबा उसको चलाते हो, और फिर आप टू जॉइन इट टुगेदर टू मेक दैट 5-10 मिनट्स। हाँ नहीं मेक, हाँ लंबा तो चलने दो। Outfit। ओ चीदी, हाउ इज माय आउटफिट बाय द वे? Nice। बीइंग अ बीमार, मेरे को तो थोड़ा कि आई वांट टू गेट माय Gucci boy बॉक्सेस एंड स्टफ। and Gucci girl। चलो आ जाओ, गुची शर्ट। यार ठंड है यार, ठंड It's है। cold। You want a jacket? गुड, बट I can feel that difference।
So I got my dumbbell from here. Those freebies from here. Yeah, कितना amazing है ना it's यार, so नीचे cool. घर It's so से नीचे close to उतरो my और place. F45 इधर। We'll take a tram. आ जाओ। My date. Hi bro, what's up? Hey. अच्छा लग रहा है बाहर आके। Yeah, it's nice. For a change. Nice to get up. मेरा पेट चक्कर ऑलरेडी लग गया था सुबह कहाँ गए थे? मेलबर्न सेंटर. You did some shopping ना? Yeah. Not much. चलो। थोड़ी बहुत ही हमारी बिल्डिंग ये है ना, है, हाँ, ये हमारी है। ऊपर वाली. कितनी देर में ट्रैम? ओ आई गई। ट्रैम में। So Free can we trams, walk to the perks south of the bank? city, free tram. Yeah, this is free tram zone. Alright, there's no space. पीछे आ जाओ. सब देख रहे हैं कैसे गोप्रो पकड़ा है, सिर्फ सुपरस्टार को शूट कर रही है. स्टार ही है तो दिखा अपनी शक्ल। मैं नहीं तेरी क्या? बात कर रही हूँ, क्या मजे से मैं? चल रहा है पीछे मैं ले लेके. अरे काश इतने बड़े हुए नहीं है यार, अभी हम Everyone's like, ग्राउंडेड ही क्या कर रही है? है। अजीब लगता है बट चलो इट्स गुड, यू नो, यू ट्राइंग टू मेक समथिंग प्रोडक्टिव Trying to make something out of nothing. आउट ऑफ नथिंग एक्चुअली। सही गल है। It is everything. आई जस्ट वांट टू गेट सम मेडिसिन्स फॉर माय EG नहीं है, EG. एजी नहीं है मोहिनी का डांस। ओह गॉड यार, दिस हेडेक। This guy has been very sick. मैं परेशान हो गया हूँ, बीमार हो गया यार। अब मेरे को बस आई वांट टू गेट एक्टिव, टू गेट आउट। Okay. इंडिया टूर से पहले बिग न्यूज़ कमिंग अप। यही तो है, हाथ उतरना. बातें करते रह जाएंगे। Sorry. हमारा स्टॉप आ भी गया. हाँ, एक ही स्टॉप का था तो हमें Yes. ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है। एवरीथिंग इज नियर बाय ना, Yeah. ऑब्वियसली। So this is our H&M City One, and I love the architecture. Let's go. ग्रीन लाइट। आज पूरा ब्लॉग प्रीशा शूट करेगी। Yeah. अला गजब लेवल गेम स्ट्रॉन्ग हो रही है आपकी है, Without complaining. विदाउट एनी Much. कट मच सही जा रही है, सही जा रही है This लड़की। is what I mean by architecture. Lots of people come हाउ इज here. योर स्टेबिलिटी विद द कैमरा? Yeah, I was just saying that a lot of people come here, stand in between these pillars for pre-wedding photos. यहाँ पे H&M पे हाँ, मैंने कभी नहीं सुना। I've seen. वो है ना यार, बिल्डिंग का स्ट्रक्चर आर्किटेक्चर बहुत अच्छा है। Yeah. Okay, हमने right एक्चुअली जाना. वी कैन गेट गुड फोटोज ओवर हियर। Yeah, you can. You have to go सामने है ना? सामने, yeah. आओ फिर। So this is purely for this street is just for trams. No cars go on this street. It's just for pedestrians and trams.
खाना द स्टॉप। इसको पूछना है, बताओ। इधर जाना है सामने, इधर इधर। So love the perfumes. फार्मासिस्ट को what procedure? Yeah, this is the one I'm having. Oh हाँ, Excuse me, hi. I'm just having a cold and cough for past 5 days, and taking all the medicines. Actually, I'm taking this one as well, along with some home remedies, but it's not really doing good to me. So, Okay. Just to confirm, like, what symptoms do you have in front of runny nose, bad throat, you? sore throat, exactly, and a lot of pain. Can't hardly like feel, feel sometimes numb, and feel difficult speaking, and some rash. I feel like there's like some rash in my throat as well. How long have you been here? It's been like 4 or 5 days. And just any like what sport? Sorry? Any like unusual like sport? No, nothing like that. No, I've been gargling and having turmeric milk and every night, but no, it's not doing any good to me. Okay. So this one here mainly helps with like runny nose, blocked nose. Right. If it's like sore throat, this doesn't really help with it. I would recommend like sore throat lozenges. I've been taking this for past like 4 or 5 days. That's not doing Is good. it helping much for like nasal symptoms or anything? It does. Every time, yeah. Just hoping if I can get any more like strong antibiotics. But what would you recommend? Like right now, I don't. Right now, one can go for anti-inflammatory like Nurofen. So it helps with pain. It helps So the only medicine you recommend right now is Nurofen. like adding on to this one. Adding on to this. Nurofen, There you go. yeah. And that is not recommended for like long-term use. No, I Usually just understand for 4 days only because it may cause like. Will my driver license work? Driver license, yeah, There it you does. Yep. and just the standard Nurofen? तो बेसिकली उसने हमें स्ट्रॉन्गर मेडिसिन अब देने को रिकमेंड कर रही है, बट उसके लिए शी नीड्स आवर आईडी। तो मैंने आईडी के फॉर्म में अपना ड्राइविंग लाइसेंस दे दिया, एंड आई एम होपिंग कि अब वो कोई मेरे को एक स्ट्रॉन्ग मेडिसिन देगी, बट दे आर नॉट प्रिस्क्राइब्ड फॉर एनी एंटीबायोटिक और है। Okay. So the difference between this and the one on the shelf is this one being called conservatory. Okay. जिंजर एंड लेमन ट्राई करना जिसमें ये हो। ऑरेंज है, ना आई हेट ऑरेंज। हनी एंड लेमन, और मेंथोल है, जिंजर नहीं है। हनी एंड लेमन फ्लेवर, हनी एंड लेमन। बीटाडीन के। No, आई एम ऑलरेडी हैविंग बीटाडीन। भाई अपने को डॉक्टर ने 2-3 दवाइयाँ प्रिस्क्राइब कर दी हैं, कॉर्डियल डे एंड नाइट। फिर उसने कहा है दर्द के लिए हम ऐसे न्यूरोफेन रिकमेंड कर दिया है, कॉर्डियल नाइट रिकमेंड कर दिया है, कॉर्डल डे एंड नाइट स्ट्रॉन्गर वाली रिकमेंड करी है जो नॉर्मल फार्मेसी से मिलती है, एंड देन विटामिन्स, आई डोंट नो व्हिच वन इज दिस, नॉर्मल इम्यूनिटी के फॉर लिए। इम्यूनिटी। हाँ चलो, रिकमेंड किया है वैगनर की, ले लूँ अभी हाँ ले लेना, पानी के साथ। पानी के साथ ही पीते हैं। तो जी दवाइयाँ सारी ले ली हैं हमने, दवाइयाँ आपको मैंने सारी दिखा भी दी हैं, और इट्स प्रीटी मच इजी स्टैंडर्ड हाउ टू गेट रिड ऑफ द कफ। कौन सी दवाइयाँ लो और जल्दी से ठीक हो जाओ। छोटा सा ब्लॉग था, आई होप आप लोगों को अच्छा लगे। मिलते हैं बढ़िया से तबीयत से, जब एकदम से फर्स्ट क्लास फील करेंगे तब नेक्स्ट वीडियो में। जल्दी मिलते हैं। तब तक के लिए सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। आजकल बिग बॉस शुरू हो गया। हेलो नमस्ते, सत श्री अकाल। पर पुराना ही वाली लाइन, बेल आइकन, सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबा देना। I'll see you guys in next vlog। ध्यान रखो सारे, बाय बाय।